तो गेट के खुलने की आवाज हो चाहे बाइक के चलने की आवाज हो, ये छोटे छोटे साउंड इफेक्ट्स हमेशा एक मूवी या शॉर्ट मूवी को और भी बढ़िया बना देते हैं। वैसे तो जब मूवी शूट कर रहे होते हैं तो ये आवाजें ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड तो हो जाती है हमारे कैमरे में, लेकिन इतनी क्लैरिटी से नहीं होती क्योंकि आले दुआले की डिस्टर्बेंस बहुत ज्यादा रिकॉर्ड हो जाती है। और हमने क्या करा, जब शॉर्ट मूवी हमारी शूट हो गई थी तो उसके बाद मैं अपने घर पर आया एंड अपने फोन के अंदर ही मैंने जो ऑडियो रिकॉर्डर होता है उसके अंदर मैंने गेट को खोला, उसकी आवाज रिकॉर्ड कर ली। एंड जो बाइक के चलने वाली आवाज थी तो मेरे जो फ्रेंड का वो बाइक था ना, उसी को मैंने बोला भाई तू बाइक चला, साथ में रिकॉर्डिंग ऑन कर दे। तो बस बाइक चलाता गया और फोन के ऑडियो रिकॉर्डर में बाइक की आवाजें रिकॉर्ड होगी। एंड फिर वो साउंड इफेक्ट्स हमने अपनी मूवी द केक डिलीवरी के अंदर यूज करे। अगर आपने वो शॉर्ट मूवी नहीं देखी जरूर देखें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है।